हेलो, गुड मॉर्निंग, आदाब। देखिए सुबह सुबह हमारे फार्म पर आज फार्म का 20वां दिन है, लेकिन कंपनी के हिसाब से 19वां दिन है। और सुबह सुबह जो है चारा लग चुका है। ठंडियों में हमारे यहाँ चारा सुबह लगाया जाता है। देखिए कितने प्यार से, कितने अच्छे से एक फीडर में देखिए 30-30, 40-40 बकरे, वो बच्चे सॉरी, इकट्ठा होकर खा रहे हैं। देखिए ये पीछे भी, ये वाला देखिए, ये वाला देखिए, ये देखिए, ये देखिए। देखने में ही अपने आप में बहुत प्यारा और खूबसूरत लगता है। हर फीडर में आपको 25, 30, 40 बच्चे एक साथ मिलकर खाते हुए दिखेंगे।